أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم. 24ویں پارے میں سورہ مومن کی آیات 51 سے 60 تک پڑھی. ہم مدد کرتے ہیں اپنے رسولوں کی اور ایمان والوں کی دنیا کی زندگانی میں، اور جب کھڑے ہوں گے گواہ جس دن کام نہ آئے منکروں کو ان کے بہانے، اور ان کو پھٹکار ہے اور ان کے واسطے برا گھر ہے. اور ہم نے دی موسیٰ علیہ السلام کو راہ کی سوج، اور وارث کیا بنی اسرائیل کو کتاب کا سجھانے اور سمجھانے والی، عقل مندوں کو. تو تو ٹھہرا رہے، بے شک وعدہ اللہ کا ٹھیک ہے، اور بخشوا اپنا گناہ، اور پاکی بول اپنے رب کی خوبیاں شام کو اور صبح کو. جو لوگ جھگڑتے ہیں اللہ کی باتوں میں بغیر کسی سند کے، جو پہنچی ہو ان کو اور کوئی بات نہیں ان کے دلوں میں غرور ہے، کبھی نہ پہنچیں گے اس تک. تو تو پناہ مانگ اللہ کی، بے شک وہ سنتا دیکھتا ہے. البتہ پیدا کرنا آسمانوں کا اور زمین کا بڑا ہے لوگوں کے بنانے سے، لیکن بہت لوگ نہیں سمجھتے، اور برابر نہیں اندھا اور آنکھوں والا، اور نہ ایماندار جو بھلے کام کرتے ہیں، اور نہ بدکار. تم بہت کم سوچتے ہو. تحقیق قیامت آنی ہے، اس میں دھوکہ نہیں، لیکن بہت سے لوگ نہیں مانتے. اور کہتا ہے تمہارا رب، مجھ کو پکارو کہ پہنچوں تمہاری پکار کو. بے شک جو لوگ تکبر کرتے ہیں میری بندگی سے، اب داخل ہوں گے دوزخ میں ذلیل ہو کر. سورہ مومنین کی آیات اپنے مضمون کے اعتبار سے بالکل صاف اور واضح ہے، جس کے اندر سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو تسلی دی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں اور ایمان والوں کو دنیا کی زندگی میں بھی مدد کرتا ہے، اور آخرت میں جبکہ وہ اپنے رب کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے اور گواہی لی جائے گی، اس وقت بھی وہ اللہ ان لوگوں کی مدد کرے گا. جس دن کے ظالموں کو ان کی معافی مانگنے کی صورت کوئی کام نہیں آئے گی، اور ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے لعنت و پھٹکار ہوگی، اور ان کے لیے بہت برا گھر ہے جو تیار کیا گیا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی زمانے کی مثال دی کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو ہدایت کی تھی، اور موسیٰ علیہ السلام کی کتاب کا وارث بنی اسرائیل کو ہم نے بنایا تھا، جس کے اندر جو لوگ عقل رکھتے ہیں ان کے لیے
हिदायत की बातें थी, लेकिन जो लोग अक्लमंद थे उन्होंने हिदायत हासिल की। और इसके बाद अहदु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्र की तलकीन की गई है कि आप से अल्लाह ने जो वादा किया है वो बिल्कुल सच्चा है, आप अपने रब के पास इस्तग़फ़ार करते रहिए, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते रहिए और सुबह शाम अपने रब की तस्बीह करते रहिए और उसकी पाकी बयान करते रहिए। जो लोग अल्लाह की बातों में झगड़ते हैं हालांकि उनके पास कोई सनद नहीं, तो वजह उसकी यह है कि उनके दिलों में गुरूर है, तकब्बुर है, जिसकी वजह से वो हिदायत को नहीं पहुंचेंगे। और फिर अल्लाह ताला ने अहदु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत फरमाई कि आप ऐसे लोगों के मामले में अल्लाह की पनाह मांग लिया कीजिए, बेशक वो बहुत सुनता और देखता है। जमीन और आसमानों का बनाना इंसानों के बनाने से ज्यादा मुश्किल काम है। ये बात इसलिए बताई गई कि जब लोगों से कहा जाता था कि तुमको मरने के बाद जिंदा होना है तो उनको बड़ा ताज्जुब होता था और इस बात पर यकीन नहीं आता था कि हमको मरने के बाद कैसे जिंदा किया जाएगा, जबकि हमारे जिस्म गल जाएंगे, मिट्टी हो जाएंगे, रेजा रेजा हो जाएंगे, तो फिर हमको कैसे दोबारा जिंदा किया जाएगा। उनके इसी सवाल के पेश नजर ये बात अल्लाह ताला ने फरमाई, लखल्कुस समावाति वल अर्दी अकबरु मिन खल्किन्ना ولكن اكثر الناس لا يعلمون, जमीन और आसमानों का पैदा करना इंसानों के पैदा करने से कहीं ज्यादा मुश्किल है, लेकिन जिस रब ने जमीन बना दी, आसमान बना दिए, चांद और सितारे बना दिए, उस रब के लिए इंसानों को दोबारा पैदा करना क्या मुश्किल हो सकता है। मगर बहुत से लोग इस हकीकत को मानने के लिए तैयार नहीं और वो लोग समझ नहीं रखते। ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया, वमा यस्तवील अमा वल बसीर, क्या अंधा और देखने वाला ये दोनों बराबर हो सकते हैं। वल्लज़ीन आमनु वअमिलुस्सालिहाति वलल मुसीउ, और क्या ईमान लाने वाले और नेक अमल करने वाले और बदकार लोग ये भी क्या आपस में एक दूसरे के बराबर हो सकते हैं। क़लीलम मा तज़क्करून, यह इसी बात है जिसके बारे में बहुत से लोग कम सोचते हैं, बहुत कम लोग इसके बारे में सोचते हैं। जहां तक क़यामत का मामला है, इन्नस सआत लआतियतुन ला रैब फीहा, बेशक क़यामत की घड़ी आकर रहेगी, इसके अंदर कोई शक और शुबा नहीं। वलकिन अक्सरुन नास ला युमिनून, लेकिन इस हकीकत के ऊपर लोगों की अक्सरियत ईमान नहीं लाती। वक़ाल रब्बुकुम उद्उनी अस्तजीब लकुम, फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है कि तुम्हारा रब ये कह रहा है कि उसको पुकारो, वो तुम्हारी पुकार को सुनता है। इन्नल लज़ीना यस्तकबिरून अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन, लेकिन जो लोग इस्तिकबार करते हैं, तकब्बुर करते हैं, गुरूर और घमंड वाली कैफियत अपने अंदर रखते हैं, तो उनको अल्लाह ताला जहन्नम में दाखिल करेंगे जलील करके। इन आयात की ये तफसील और खुलासा था। इसके बाद मारिफ मसाइल है, इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लज़ीना आमनू फिल हयातिद दुनिया, इस आयत में अल्लाह ताला का वादा है कि वो अपने रसूलों और मोमिनीन की मदद किया करते हैं दुनिया में भी और आखिरत में भी, और जाहिर है कि ये मदद बमुकाबला मुखालिफीन और आदा के मकसूद है। अक्सर अंबिया अलैहिस्सलाम के मुतालिक तो इसका वक़ूअ ज़ाहिर है, मगर बाद अंबिया अलैहिस्सलाम जैसे यहया और ज़करिया और शुएब अलैहिस्सलाम, जिनको दुश्मनों ने शहीद कर दिया या बाज को वतन छोड़ने पर मजबूर किया गया और उनको दूसरी जगह हिजरत करनी पड़ी, जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम और खातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनके मुतालिक शुबा हो सकता है। यहां जो अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लज़ीना आमनू फिल हयातिद दुनिया, बेशक अल्लाह ताला रसूलों और अहले ईमान की दुनिया की जिंदगी ही में मदद करते हैं, ये जो अल्लाह का वादा है, इस सिलसिले में लोगों को शुबा हो सकता है कि
कि अल्लाह ताला ने तो रसूलों और मोमिनीन की मदद करने का वादा फरमाया है, लेकिन हम देख रहे हैं कि दुनिया में मुसलमान जलील व ख्वार हैं, परेशान हैं, दुश्मन उनके ऊपर मुसल्लत है, और ये दुश्मन मुसलमानों के साथ जैसे चाहे सलूक करते रहते हैं, कोई उनको रोकने वाला नहीं, कोई उनको टोकने वाला नहीं, कोई उनको पूछने वाला नहीं। तो फिर इसी सूरत में ये आयत कहां तक सही है? इस सिलसिले में अगर हम पैगंबरों के वाकयात के ऊपर गौर करें तो बाज पैगंबरों के हालात तो इस तरह से हैं कि वो अपने वक्त के पैगंबर थे, रसूल थे, और लोगों को दीन की तरफ, अल्लाह की तरफ, वहदानियत की तरफ बुलाते थे, मगर कौम उनकी दुश्मन हो गई और उनके साथ बहुत सख्ती का मामला किया। बाज पैगंबरों को अपना वतन छोड़ के जाना पड़ा, हिजरत करनी पड़ी। जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब बुतपरस्ती के खिलाफ उन्होंने आवाज उठाई, अपने बाप को, अपनी कौम को, अपने वक्त के बादशाह को दीन की दावत दी, अल्लाह की वहदानियत की तरफ बुलाया, तो उनको आग में डाल दिया। फिर उसके बाद वो अपना वतन छोड़ के हिजरत करके दूसरे मुल्क में चले गए। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में मुशरिकीन के खिलाफ जब उठे, तौहीद की दावत दी, उन्होंने काबे के अंदर 360 बुत बनाकर रखे थे, उनसे अपनी मन्नतें मुरादें मांगा करते थे, उनकी पूजा पाठ किया करते थे। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके खिलाफ कहा तो 13 साल तक के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त तरीन मुसीबतों का सामना करना पड़ा, यहां तक कि आपको मक्का छोड़ने पर मजबूर किया गया और हिजरत करके मदीना जाना पड़ा। ये तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसालें हैं। और चंद पैगंबर तो ऐसे हैं जिनके साथ ये मामला हुआ, जैसे यहया अलैहिस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम और शुएब अलैहिस्सलाम, इन लोगों को तो इनकी कौमों ने कत्ल तक कर डाला। फिर ये बात कहां तक सही है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लज़ीना आमनू फिल हयातिद दुनिया, कि हम रसूलों और ईमान वालों की दुनिया ही में मदद करते हैं। अगर अल्लाह ताला मदद करते हैं तो फिर ये पैगंबरों को ऐसी मुसीबतें क्यों आई और मुसलमानों को ऐसी मुसीबतें क्यों आ रही? थोड़ा सा गौर करने पर पता चलता है कि एक तरफ तो अल्लाह ताला पैगंबरों को भी इब्तिला और आजमाइश में डालते हैं, उनकी साबित कदमी का, उनके पक्के ईमान का अल्लाह ताला इम्तिहान लेते हैं। जैसे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में खुद कुरान करीम फरमाता है वही इब्तिला इब्राहिम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन, हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को चंद बातों में आजमाया तो वो उसमें पूरे उतरे, वो इम्तिहान में कामयाब हो गए। उसके बाद अल्लाह ताला की मदद आई उनके ऊपर। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बीवी और बच्चे के बारे में कहा गया कि आप इनको ले जाकर बेआबोगिया वादी में छोड़ दीजिए, रेगिस्तान में छोड़ दीजिए। रेगिस्तान में छोड़ दिया गया और चंद दिनों तक तो सख्त मुसीबतें पेश आई, पानी तक नहीं मिला। लेकिन जब बीवी हाजरा दौड़ने लगी पहाड़ों के दरमियान में और उनकी दौड़ जब मुकम्मल हो गई 7 मरतबे, तो अल्लाह ताला ने इस्माइल अलैहिस्सलाम के कदमों के नीचे से पानी जारी कर दिया जो जमजम के नाम से मशहूर है। तो ये अल्लाह की मदद थी, बज़ाहिर आजमाइश आई फिर उसके बाद अल्लाह की मदद है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया, कौम ने तो ऐसी तैयारी की, ऐसी जबरदस्त आग तैयार की गई कि जिसका तसव्वुर करना मुहाल था, और उन्होंने अपनी तदबीर के एतबार से उनको आग में डाल भी दिया, वो आग में गिरे, लेकिन ऐन उस वक्त अल्लाह की तरफ से मदद आई और आग को हुक्म हो गया कि वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर सलामती के साथ ठंडी हो जा, तो आग ठंडी हो गई, इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसमें से बचे निकल गए। तो ये अल्लाह की मदद आई कि नहीं? फिर दूसरी मिसाल के बाद खुद इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हयात तय्यबा की तीसरी मिसाल देखी, जब इस्माइल अलैहिस्सलाम चलने के काबिल हुए, बड़े हुए, हाथ दिखाया गया कि ज़ुबा कर रहे हैं, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो तैयार हो गए, इस्माइल अलैहिस्सलाम भी तैयार हो गए, बाप और बेटे आगे बढ़े, बाप ने बेटे को पेशानी के बल लिटा दिया, छुरी फेरने लगे, और उसके बाद अचानक अल्लाह की मदद आई। अल्लाह ताला ने खुद आसमान से पुकारा, सद्दक़्त अर्रुया इब्राहिम,
آپ نے تو خواب کو سچا کر دیا. پھر ایک دمبے کو جنت سے دے کر بھیجا گیا, اسماعیل علیہ السلام کو ہٹا کر اس دمبے کو اس کی جگہ لٹا دیا گیا اور دمبا دبا ہو گیا, اسماعیل علیہ السلام بچا لیے گئے. تو یہ اللہ کی مدد آئی کے لیے. پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں 13 سال تو مصیبتیں آئی, مارا گیا, پیٹا گیا, کانٹے بچھائے گئے, پتھر مارے گئے, اوجھڑی ڈالی گئی, کچرا ڈالا گیا, آپ کو زخمی کیا گیا, بہت ساری تکالیف دی گئی. لیکن جب ہجرت کا وقت آ گیا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بستر پر حضرت علی کو لٹایا, سورہ یاسین کی آیات پڑھتے ہوئے لوگوں کے اوپر مٹی ماری, وہ مٹی ان کے سروں میں گری, ان کے اوپر غشی تاری ہو گئی, اور گھیرا جو لوگوں نے بنا کر رکھا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مکان کے اطراف, اس گھیرے میں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ایسے نکال لیا جیسے مسکے میں سے بال نکال دیا جاتا ہے. تو اللہ کی مدد آئی کہ نہیں. پھر غارے طور کے اندر جب جا کر چھپے ہیں تو دشمن آپ کے تعقب میں ہے, اور عنقریب ایسا محسوس ہوتا تھا کہ دشمن آپ کو پکڑ لے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کی آوازیں سنی, بات چیت سنی, محسوس ہو رہا تھا کہ غار کے منہ کے پاس دشمن آ گیا ہے, اور حضرت ابو بکر بے چین ہو گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرنے لگے. تو حضور نے فرمایا, لا تحزن ان اللہ معنا, آپ غم مت کیجیے, اللہ ہمارے ساتھ ہے. اس کے بعد ان لوگوں کی آنکھوں میں اللہ تعالیٰ نے دھول جھونک دی, بکڑی نے آ کر جالا بن دیا, کبوتر نے انڈے دے دیے, اور انہوں نے سوچا کہ اگر کوئی غار کے اندر گیا ہوتا تو یہ مکڑی کے جالے نہیں رہتے, یہ کبوتر کے انڈے نہیں رہتے, وہاں سے واپس. تو اللہ نے مدد کی کہ نہیں کی, ان کو بچایا کہ نہیں بچایا. پھر جب آگے بڑھے سفر کے دوران میں تو سوراخا جو حضور کے تعقب میں نکلا تھا, پیچھا کر رہا تھا, گھوڑے کے اوپر سوار تھا, قریب تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو, حضرت ابو بکر کو وہ پکڑ لے, لیکن اللہ تعالیٰ نے مدد اس طرح سے فرمائی کہ اس کے گھوڑے کے پیر زمین میں دھنس گئے, اور یہ دھنسنے کا معاملہ ایک نہیں 3 مرتبے ہوا. پھر اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ معافی مانگنے لگا, توبہ کی, حضور نے اس کو امان دے دی, اس کے بعد وہ واپس چلا گیا. تو یہ سارے موقع بتا رہے ہیں کہ اگر حضور کے ساتھ اللہ کی مدد شامل حال نہ ہوتی تو دشمن آپ کو پکڑ لیا ہوتا, دشمن آپ کو قتل کر دیا ہوتا, اور آپ دشمن کے ہاتھوں سے بچ کے جا نہیں سکتے تھے, دشمن نے اتنی چالیں چلی تھی, لیکن یہ سب اللہ کی مدد کی وجہ سے. اچھا, دوسرے پیغمبروں کا جہاں تک معاملہ ہے, یحییٰ علیہ السلام, زکریہ علیہ السلام, شعیب علیہ السلام, ان لوگوں کو تو لوگوں نے قتل کر دیا, لیکن اللہ تعالیٰ کا یہ قانون ہے کہ جب کوئی قوم اپنے وقت کے پیغمبر یا نبی کو بہت ستاتی ہے, تکالیف دیتی ہے, ان کو اپنے وطن سے نکلنے پر مجبور کر دیتی ہے, تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس قوم کو سلامت نہیں رکھتے, ان کو عذاب میں ہلاک کر دیا جاتا ہے. یا اگر قوم اپنے پیغمبر کو قتل کر دیتی ہے تو اس کے بعد ایک سخت عذاب اس قوم کو اپنی گرفت میں لے لیتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے. ابن کثیر نے بحوالہ ابن جریر اس کا جواب دیا ہے کہ آیت میں نصرت سے مراد انتصار اور دشمنوں سے انتقام لینا ہے, ہاں ان کی موجودگی میں, ان کے ہاتھوں سے, یا ان کے وفات کے بعد. یہ معنی تمام انبیاء و مومنین پر بلا کسی استثناء کے صادق ہیں. جن لوگوں نے اپنے انبیاء کو قتل کیا پھر وہ کیسے کیسے عذابوں میں گرفتار کر کے رسوا کیے گئے, اس سے تاریخ لبریز ہے. حضرت یحییٰ, زکریہ اور شعیب علیہم السلام کے قاتلوں پر ان کے دشمنوں کو مسلط کر دیا گیا جنہوں نے ان کو ذلیل و خوار کر کے قتل کیا. نمرود کو اللہ نے کیسے عذاب میں پکڑا, نمرود کے عذاب کے بارے میں تو مشہور ہے کہ اس نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کی کوشش کی تو بعد میں اس کے اوپر ایک عجیب عذاب آیا. عذاب یہ آیا کہ ایک لنگڑا مچھر اس کی ناک میں سے اس کے دماغ میں داخل, وہ کاٹتا تھا, ایک لنگڑا مچھر. کہاں وہ نمرود کی طاقت, اس کی بادشاہی اور اس کا کر و فر, اس کا روب دبدبا تھا, کوئی آدمی اس کے سامنے آواز نہیں کر سکتا تھا, لیکن ایک لنگڑے مچھر کو اللہ تعالیٰ نے اس کے ناک کے ذریعے سے اس کے دماغ میں داخل کیا. جب وہ اس کے بھیجے کو کاٹتا تھا تو وہ چیخا مارتا تھا, بے چین ہوتا تھا, یہاں تک کہ بتایا گیا ہے کہ وہ بے چین ہو کر اپنے ملازمین سے کہتا تھا کہ سب مل کے میرے سر پہ جوتے مارو.
तो उसके दरबार के लोग जो उसको फर्शी सलाम किया करते थे, खुदा समझते थे, वो सब के सब जूतों से उसके सर पे मारते थे। और जब सर पे उसको जूतों से मारा जाता था तो थोड़ा सुकून मिलता था। ऐसे अजाब में उसको कई दिन मुब्तला रखा गया और फिर बिलाखर उसी मुसीबत में उसकी मौत वाकई हो गई। तो नमरूद के ऊपर ऐसे अजाब आया। ईसा अलैहिस्सलाम के दुश्मनों पर अल्लाह ताला ने रोम को मुसल्लत कर दिया, जिन्होंने उनको जलील खार किया, और फिर कियामत से पहले पहले अल्लाह ताला उनको दुश्मनों पर गालिब फरमाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों को तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों ही के हाथों जेर किया, उनके सरकश सरदार मारे गए, कुछ कैद करके लाए गए, बाकी मानदा फतेह मक्का में गिरफ्तार करके लाए गए, जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आजाद कर दिया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दुश्मन थे, अबू जहल, अबू लहब, ये बड़े दुश्मन थे, और उतबा, शैबा, ये सरदारों में से थे अपनी अपनी कौम के, और ये सब के सब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सख्त दुश्मन थे। जिस वक्त दुश्मनी का जमाना चल रहा था, इनकी हवा थी, इनको जोर था, इस्तेदार था, ये तो बड़े मजे से हुज़ूर को और मुसलमानों को सताते थे। लेकिन जब हालात ने पलटी खाई, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई, जंगे बदर हुई पहला मारेका, तो मक्के के 70 सरदार पहली जंग में मुसलमानों के हाथों मारे गए। सीरत की किताबों में लिखा है कि पूरे मक्के का कोई घर ऐसा नहीं बचा था जिसका कोई ना कोई नौजवान बदर के मैदान में मुसलमानों के हाथों मारा न गया। नतीजा यह था कि पूरे मक्के में कोहराम मच गया था, हर घर से रोने पीटने की आवाज आ रही। ये तो पहला अजाब का कदम था जो अहले मक्का के ऊपर नाजिल हुआ, और ये अजाब तूफान की शक्ल में नहीं आया, जलजले की शक्ल में नहीं आया, सैलाब की शक्ल में नहीं आया, कहत की शक्ल में नहीं आया। ये और बात है कि कहत वगैरह के भी बाद वाकयात पेश आए, लेकिन जो असली अजाब की शक्ल थी मक्के वालों के ऊपर वो ये थी कि वही मुसलमान जिसको ये लोग कमजोर समझते थे, जलील समझते थे, गरीब समझते थे, जैसे चाहे उनके साथ सलूक करते थे, उन्हीं के हाथों इन लोगों को मार खिलाई जा रही, इन लोगों को कत्ल कराया जा रहा था। ये आजाद की सबसे बदतरीन शक्ल थी जो मक्के वालों के ऊपर आ रही थी। फिर मुख्तलिफ जंगों के अंदर ये लोग मारे गए। अबू जहल जो इतना बड़ा सरदार था बदर के मैदान में, दो छोटे छोटे बच्चों ने उसको कत्ल कर दिया। मुसलमानों के दो छोटे बच्चे, 12-14 साल की उम्र के बच्चे, जाकर अबू जहल को कत्ल करने में कामयाब हो। और अबू लहब का यहां तक मामला हुआ कि उसको अपनी औलाद से बड़ा गुरूर था, बहुत माल था उसके पास, और सूरह लहब में अल्लाह ताला ने फरमाया कि मा अग़ना अन्हु मालुहु वमा कसब, उसका माल और उसकी कमाई उसके कुछ काम नहीं आई। एक अजीब बीमारी में उसको मुब्तला कर दिया अल्लाह ताला ने, जिस्म में फोड़े हो गए और जिस्म सड़ गया। अभी वो जिंदा था, उसके चाहने वाले, उसकी औलाद, उसके बेटे उसके जिस्म की सड़ान और ताकून से इतने बेजार हो गए कि उसको घर के बाहर ले आके कोने में एक जंगल में डाल दिया। फिर कोई उसको पूछने वाला नहीं था। उसी हालत में उसकी मौत वाकई हो गई। तो कई दिन तक बच्चे ही बाहर उसकी लाश सड़ती रही। उसकी बीमारी के डर से, उसकी बदबू के डर से उसकी मैयत के करीब भी कोई नहीं जाता था। बहुत दिनों के बाद लोगों ने उसके बेटों को शर्म दिलाई कि तुम लोग कैसे बेशरम औलाद हो कि अपने बाप की लाश को दफन करने का इंतजाम नहीं कर सके, जाओ कुछ तो करो। तो फिर दूर उन्होंने गड़ा खोदा और लकड़ियों से ढकेल के लाके अपने बाप की लाश को उस गड़े के अंदर डाल के दफन कर। ऐसे बहुत से वाकयात हमको मिलते हैं। आस बिन वायल नाम का एक शख्स था, हुजूर का बड़ा सख्त दुश्मन था, बड़ा गाली गलौज किया करता था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और बड़े चुपते हुए सवालात करता था, बड़ी जहनी तकलीफ पहुंचाता था। एक मरतबे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कहा, हुजूर को उसने कहा था कि मोहम्मद मैं तुमको कत्ल करूंगा, तो हुजूर ने फरमाया था कि तू तो मुझे कत्ल नहीं कर सकेगा लेकिन मैं ही इंशाअल्लाह तुझे कत्ल करूंगा। फिर हुआ है कि उहद के मैदान में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नेजे से एक छोटा सा चरपटा उसको लग गया, छोटा सा चरपटा लगा,
ना उसकी गर्दन उड़ाई गई, ना उसके हाथ पैर काटे गए, ना उसको कत्ल किया गया, एक छोटा सा जख्म आया। और उस जख्म के नतीजे ये हुआ कि जब वो जंग में तो बच के वापस आ रहा था, लेकिन जब मक्के के करीब पहुंचने लगा तो उसके जख्म में इतनी तकलीफ, इतना दर्द और जलन बढ़ती चली गई कि वो चीखा मारता था। और उसके साथी लोग उसको शर्म दिलाया करते थे कि तू इतना बहादुर आदमी है, बड़े बड़े बहादुरों से लड़ने वाला आदमी है, बड़ा जंगजू है, बड़े बड़े जख्म तूने लड़ाइयों में खाए हैं, एक छोटे से चरपटे पे इतना चीख पुकार कर रहा है। तो वो कहता था कि तुमको पता नहीं है कि ये मार किसकी है जो मुझे लगी। और मोहम्मद ने मक्के में एक मरतबे मुझसे कहा था कि ऐ आस, मैं ही तुझे कत्ल करूंगा। उसके बाद मुझे यकीन हो गया था कि अगर मोहम्मद मेरे ऊपर थूक भी दे दे तो मैं उसके जहर की वजह से मर जाता। फिर उसकी तकलीफ से उसकी चीख पुकार का यह हाल हो गया था कि जब वो बात करता था तो उसके मुंह से कुत्ते की बोली की तरह आवाज आती, ऐसा मालूम होता था कि जैसे कुत्ता भौंक रहा। और उसी हालत में, उसी जख्म के नतीजे में उसका इंतकाल हो गया। ये सब वाकयात बता रहे हैं कि अल्लाह ताला का ये फरमान बिल्कुल सच्चा है, इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लदीना आमनु फिल हयाति दुनिया, बेशक हम अपने रसूलों और ईमान वालों की दुनिया ही में मदद करते हैं। जो लोग पैगंबरों से दुश्मनी करते हैं, मुसलमानों से दुश्मनी करते हैं, इस्लाम और इस्लाम की निशानियों से दुश्मनी करते हैं, तो अल्लाह ताला दुनिया ही में उनको सख्त तरीन और बदतरीन अजाब का मजा चखाते हैं। यहां रुककर एक चीज हमको और गौर करने की है कि दौरे हाजिर में एक लंबे अरसे से मुसलमान बड़ी तकलीफ में दुनिया में जिंदगी गुजार रहे हैं, चाहे वो इराक हो, अफगानिस्तान हो, फलस्तीन हो, हिंदुस्तान हो, इन तमाम इलाकों में मुसलमानों को दुश्मन अपने पंजे में जकड़ा हुआ है। और वक्ती तौर पर अपनी ताकत के जरिए, अपनी प्लानिंग और मंसूबों के जरिए, अपनी जंगों के जरिए, फौज के जरिए, ताकत के जरिए इनको मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है, मस्जिदें इनसे छीनी जा रही हैं। हिंदुस्तान में तारीखी वाकया बाबरी मस्जिद का मौजूद है, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि जो लोग बाबरी मस्जिद को शहीद करने में अपना रोल अदा किए हैं वो सब तबाह बर्बाद होते चले गए एक के बाद एक, और उनके मंसूबे आज 20 साल तक के नाकामी पर नाकामी का मुंह देख रहे हैं। कोई कामयाबी उनको नहीं मिल रही है। बाजार उन्होंने मस्जिद को ढा दिया, वहां मूर्तियों को बिठा दिया गया, पुलिस और सिक्योरिटी के जरिए से वहां पर लोगों को पूजा पाठ की इजाजत दी जा रही है, ताकत के जरिए से मुसलमानों को रोका जा रहा है, मस्जिद की शहादत पर एहतजाज करने वाले हजारों मुसलमानों को शहीद कर दिया गया। ये चीजें अपनी जगह हैं, लेकिन दूसरी तरफ अल्लाह ताला का कानून भी काम कर रहा है और उनको ऐसी मुसीबत में अल्लाह ताला ने मुब्तला कर दिया है कि इस इशू के जरिए से वो लोग इख्तदार पे आना चाहते थे, अल्लाह ताला ने इख्तदार से उनको महरूम कर दिया। और जो जो लोगों ने उस कार्रवाई के अंदर, मस्जिद के शहीद करने के अंदर रोल अदा किया, वो सारे लीडर्स एक एक करके अपने बुरे अंजाम को पहुंच चुके हैं और जो बाकी हैं वो भी आहिस्ता आहिस्ता पहुंच रहे हैं। चंद दिन पहले बाल ठाकरे का इंतकाल हुआ और उससे पहले नरसिम्हा राव का, और फिर वो जो सियासी लीडर्स थे जिसमें उत्तर प्रदेश का चीफ मिनिस्टर कल्याण सिंह था, उसका सियासी कैरियर तबाह हो गया, नरसिम्हा राव का कैरियर तबाह हो गया, उसका भी इतना बुरा मौत का अंजाम हुआ कि जिसको देखकर खुद सियासी कायदीन ने पनाह मांगी। और फिर प्रमोद महाजन नाम का एक बीजेपी का लीडर था, उसके भाई ने खुद उसको शूट कर दिया। आपको सब मालूम है ये हालात। और ये जो उमा भारती का नाम आपने सुना होगा, बीजेपी की सबसे जबरदस्त मुकर्रर थी, रथ यात्रा के दौरान में उसने बहुत जबरदस्त तकारीर करके हिंदुओं को वरगलाया था मस्जिद को गिराने पर। आप देखते हैं कि सियासी ना इत्तेफाकियों के नतीजे में एक लंबे अरसे तक के उसको बीजेपी से मुअत्तल कर दिया गया, सस्पेंड कर दिया। उमा भारती हट गई, महाजन मर गया, आडवाणी का बोहाल हो गया, वाजपेयी का बोहाल हो गया, ये जो बीजेपी की मेन पार्टी थी इतना इंतशार इसके अंदर बढ़ गया कि टुकड़े टुकड़े करके रख दिया अल्लाह ताला ने। और जो कार सेवक थे इंडिविजुअल नौजवान जिनको बरगरा कर ले जाया गया था, उनमें से एक एक की जिंदगी के हालात जो बाद में आहिस्ता आहिस्ता ऊपर आए हैं वो बड़े अजीबोगरीब हैं। कई लोग उसमें पागल हो गए। एक पागल था बलबीर सिंह नाम का, उसको दिमाग पे असर हो गया था,
उसने बहुत इलाज करवाया। किसी के मशवरे पर एक मुसलमान मौलाना के पास गया तो उन्होंने उसको मशवरा दिया कि तेरी इलाज की एक ही सूरत है कि तूने अल्लाह का घर गिराने में मदद की, जिसके नतीजे में तेरे दिमाग के ऊपर असर हो गया। अगर तू चाहता है कि सेहत हो जाए तो पहला काम ये करके तू कलमा पढ़ के मुसलमान हो जा, और उसके बाद तू तौबा कर तो तेरी तौबा कबूल हो सकती है, वरना तेरा इलाज दुनिया को मुमकिन नहीं है। तो उसने कलमा पढ़ा, मुसलमान हो गया, उसके बाद तौबा किया तो उसका दिमाग दुरुस्त हो गया। उसके बाद वो शरीयत का पाबंद है, ऐसी बड़ी दाढ़ी रखा है, और उसने उसके बाद से ये इरादा कर लिया कि 6 दिसंबर को बाबरी मस्जिद के गिराने में मैंने अपना रोल अदा किया था, अब मैं ये नियत करता हूं कि हर साल 6 दिसंबर को हिंदुस्तान में एक मस्जिद तामीर करूंगा। 3 साल पहले तक उसके बारे में ये बात आई थी कि 17 साल हो गए थे बाबरी मस्जिद के गिर कर, और 17 सालों में उसने टीवी पर इंटरव्यू दिया था, बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, अभी उसके वीडियो इंटरनेट के ऊपर मौजूद है, आप बलबीर सिंह मारिए, उसके इंटरव्यूज, उसके पूरे वीडियोज आपको मिलेंगे। उसने बताया था कि 17 साल में मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 17 मस्जिदें तामीर कर दी है, और जब तक मेरी जिंदगी बाकी रहेगी हर साल 6 दिसंबर को एक मस्जिद तामीर करूंगा। है आया यूरी शेतातार के अफसाने से पासबा मिल गए काबे को सनम खाने से। क्या था कि जो लोग काबे को गिराने आए थे वो काबे की हिफाजत के लिए खड़े हो गए, जो लोग मस्जिद को गिराने के लिए आए थे वो मस्जिदें बनाने के लिए खड़े हो गए। यह है अल्लाह ताला की मदद और नुसरत का इंतजाम। बज़ाहिर तो हालात हमारे मुखालिफ नजर आते हैं, लेकिन इन खैर के हालात में से कितना शर उभर कर, इन शर के हालात में से कितना खैर उभर कर हमारे सामने आएगा, इसका अंदाजा हमको लगाना बहुत मुश्किल है। ये जो कौम आज बुतपरस्ती की तरफ जा रही है, इनमें का पढ़ा लिखा एक बहुत बड़ा तबका है जो इस्लाम की स्टडी कर रहा है, कुरान पढ़ रहा है, सीरत पढ़ रहा है, डिबेट्स में हिस्सा ले रहा है, डिस्कस कर रहा है मुसलमानों से इंग्लिश में, उर्दू में, और कुरान के ट्रांसलेशन को पढ़ रहा है, और अल्लाह की तौफीक से कितने नौजवान हैं, पढ़े लिखे काबिल इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो इस्लाम लाने पर मजबूर हुए हैं, इस्लाम ला रहे हैं, इस्लाम के अंदर आ रहे हैं। और ये सूरत हाल हिंदुस्तान ही में नहीं, अमेरिका में, यूरोप में, जर्मनी में, फ्रांस में, ब्रिटेन में, हर जगह मौजूद है। नतीजा ये है कि बाज लोगों का ख्याल है कि 2050 तक, ये 2012 चल रहा है, 2050 तक पूरी दुनिया में मुसलमानों की आबादी नंबर एक पर आ जाएगी, सबसे बड़ी तादाद मुसलमानों की होने का इम्कान है। अगर ये लोगों की तबलीग को नहीं रोका गया तो फिर 2050 तक मुसलमानों की अक्सरियत दुनिया के ऊपर कायम हो जाएगी। ये अल्लाह ताला का कानून है, अल्लाह का वादा है कि इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लजीना आमनु फिल हयाती, अल्लाह ताला रसूलों की ईमान वालों की दुनिया में मदद करते हैं। यौम यकूमुल अशहाद, इसके बाद एक लफ्ज आया है गवाहियों वाला दिन, यानी जिस दिन खड़े होंगे गवाह, मुराद यौम कियामत है। वहां तो अंबिया मोमिनीन के लिए नुसरत इलाहिया का खुसूसी ज़ुहूर होगा। इससे पहले की आयात में कियामत के बारे में यौम तराद का लफ्ज आया, आवाजों वाला दिन, जिस दिन आवाजें लगाई जाएंगी, पुकारने वाले पुकार कर गुनाहगारों को अलग अलग ग्रुप में डिवाइड करते चले जाएंगे, शराबी अलग, सूदखोर अलग, रिश्वतखोर अलग, दानी अलग, और ये गुनाहगार अलग, वो गुनाहगार अलग। हम ताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, के आए मुजरिमो तुम सब नेक लोगों से अलहदा हो जाओ, सॉर्टिंग कर दी जाएगी, छट दिया जाएगा, नेकों को अलग, बुरों को अलग कर, आवाजें लगाकर। और फिर सूर की आवाजें उसकी मुराद है, मुख्तलिफ मुरादियों की आवाजें उसकी मुराद है। यौम तनाद का लफ्ज आया था क़यामत के बाद, यहां पर आया यौम अशहाद, गवाहियों का दिन, जो हमारे अमुनकर ये किरामन कातिबीन वाले फरिश्ते हैं दाएं बाएं, ये फरिश्ते अपनी गवाहियां देंगे, जमीन गवाही देगी, और हाथ और पैर और जिल्द और आंख और कान और नाक गवाही देंगे, जिस्म के आधा गवाही देंगे, और जो लोग एक दूसरे को अच्छे बुरे काम करते हुए देखेंगे उनके खिलाफ या उनके मुआफिकत में गवाही देंगे। फरिश्तों से गवाहियां ली जाएंगी, मुख्तलिफ गवाहियों को जमा करके अल्लाह ताला फैसला फरमाएंगे। फिर एक गवाही ये होगी जो सबसे बड़ी गवाही होगी कि जिसमें तमाम
उम्मतों के ऊपर उम्मत मुस्लिमा को अल्लाह ताला गवाह बनाकर पेश करे, फिर तमाम लोगों के गवाहों के ऊपर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी और फाइनल और सबसे बड़ी गवाही ली जाएगी, उसके बाद तब तक सबका फैसला कर दिया जाएगा। तो ये यौमुल अशहाद होगा, गवाही वाला दिन। इन फी सुदूरिहिम इल्ला किब्रुमा हुम बिबालिगी, यानी ये लोग जो अल्लाह की आयात में बगैर किसी हुज्जत और दलील के जिदाल करते हैं, और मकसद दरअसल इस दीन से इनकार करना है, जिसका सबब इसके सिवा कुछ नहीं कि उनके दिलों में तकब्बुर है, ये अपनी बड़ाई चाहते हैं, अपनी बेवकूफी से यूं समझे हुए हैं कि बड़ाई हमें अपने मजहब पर कायम रहने से हासिल है, इसको छोड़कर मुसलमान हो जाएंगे तो हमारी ये रियासत और इख्तदार न रहेगा। कुरान करीम ने फरमा दिया कि मा हुम बिबालिगी, यानी ये अपनी मरगूबा बड़ाई अजमत रियासत को इस्लाम लाए बगैर न पा सकेंगे, अलबत्ता इस्लाम ले आते तो इज्जत और अजमत उनके साथ होती। मक्के वालों को जब इस्लाम की दावत दी जाती थी तो जो अरबों के सरदार थे वो लोग ये समझते थे कि अगर हम मोहम्मद के दीन पर आ जाएंगे, मोहम्मद पर ईमान ला लेंगे, तो फिर हमारी सरदारी खत्म हो जाएगी, सारी सरदारी मोहम्मद को मिल जाएगी, इसी वजह से उनको ये बात मंजूर नहीं थी। आज भी बहुत सारे बेदीन लोग हैं जिनको कुछ ना कुछ रुतबा बढ़ाई लीडरी क़यादत मिली हुई, वो समझते हैं कि अगर हम इस्लाम के ऊपर आ जाएंगे पूरी तरह से तो फिर हमारी ये बड़ाई खत्म है, ये एक तकब्बुर की अलामत है। अल्लाह ताला ने यहाँ पर फरमाया कि वमा हुम बिबालिगी, ये लोग अपनी बड़ाई को नहीं पहुंच सकेंगे ईमान लाए बगैर। तो जिन लोगों को भी ये डर है कि हम इस्लाम पर कायम हो जाएंगे तो हमारी बड़ाई खत्म हो जाएगी, उनको इसमें वाजे कर दिया गया है कि इस्लाम लाए बगैर या इस्लाम पर पूरी तरह अमल किए बगैर उनको बड़ाई हासिल नहीं हो सकती। और قال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين, दुआ की हकीकत और उसके फजाइल और दरजात और शर्त कबूलियत। इसके बाद एक बड़ी मशहूर आयत आखिर में हमारे दरमियान में आई है, उसमें अल्लाह ताला ने फरमाया है कि उद्रूनी अस्तजिब लकुम, मुझे पुकारो मैं तुम्हारी पुकार सुनने वाला हूँ, मुझसे दुआ मांगो मैं तुम्हारी दुआ कबूल करने वाला हूँ। दुआ के लफ्जी माने पुकारने के अक्सर इस्तेमाल इसका किसी हाजत और जरूरत के लिए पुकारने में होता है, कभी मुतलक जिक्रुल्लाह को भी दुआ कहा जाता है। ये आयत उम्मत मुहम्मदिया का खास एजाज है कि उनको दुआ मांगने का हुक्म दिया गया और इसकी कबूलियत का वादा किया गया, और जो दुआ न मांगे उसके लिए अज़ाब की वईद आई। हजरत क़तादा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु ने काब अहबार से नकल किया है कि पहले जमाने में यह खसूसियत अम्बिया अलैहिमुस्सलाम की थी कि उनको अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म होता था कि आप दुआ करें मैं कबूल करूंगा। उम्मत मुहम्मदिया की यह खसूसियत है कि हुक्म तमाम उम्मत के लिए आम कर दिया गया, ये कितनी बड़ी बात है। पहले जो पैगंबर आते थे तो उम्मत डायरेक्ट अल्लाह ताला से दुआ नहीं करती थी बल्कि पैगंबर से कहती थी कि आप दुआ, जैसे मूसा अलैहिस्सलाम को बार बार कौम आकर कहती थी कि मूसा आप दुआ करिए आप दुआ करिए आप दुआ करिए। कई वाकयात आए हैं कुरान करीम जिसमें कौम आकर मूसा अलैहिस्सलाम से कहती थी कि आप दुआ कीजिए, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के बारे में ये शक नहीं लगाई गई है कि पैगंबर ही दुआ करें, बल्कि ये कह दिया गया है कि पूरी उम्मत का हर आदमी मुझसे दुआ कर सकता, हर आदमी अल्लाह से दुआ कर सकता। हम लोग ये समझते हैं कि बुजुर्गों की दुआ कबूल होती, बुजुर्गों की भी होती मगर हर आदमी की दुआ भी कबूल होती, ये बात बहुत से लोगों को समझ में नहीं आती और समझते हैं कि भाई हमारी दुआ का कबूल, हम लोग तो बहुत गुनाहगार हैं और अल्लाह के नाफरमान हैं, हम अल्लाह के सामने जाते नहीं, झुकते नहीं, नमाज नहीं पढ़ते, रोजा नहीं रखते, ये मुल्ताब है, ये नेक है, ये पीर है, ये वली है, ये मुर्शद है, इनकी दुआ कबूल होती हमारी नहीं होती समझते। लेकिन अल्लाह का कानून ये है कि अल्लाह ताला ने आम कर दिया है दुआ की कबूलियत को, जो कोई अल्लाह से दुआ मांगता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल करता है। नुमान बिन बशीर ने इस आयत की तफसीर में हदीस बयान फरमाई है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना दुआ हुवल इबादा, यानी दुआ इबादत ही है, और आपने इस्तदलाल यह आयत से फरमाया इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादत, यानी जो लोग अल्लाह से दुआ नहीं मांगते उनको अल्लाह ताला ने मुतकब्बिर करा दिया, तकब्बुर करने वाले अकड़ने वाले लोग हैं जो दुआ नहीं करते। तो मालूम यह हुआ कि दुआ करना बहुत बड़ी इबादत है और हर इबादत असल में दुआ ही है। हम जब नमाज के लिए खड़े होते हैं तो सूरह फातिहा ये सारी दुआ की दुआ है,
रुकू करते हैं, अल्लाह के सामने झुक रहे हैं, दुआ है। अल्लाह की बड़ाई करना भी दुआ है, अल्लाह की हम करना भी दुआ है, अल्लाह की तस्बीह करना भी दुआ है, अल्लाह की पाकी बोलना भी दुआ है। हर किस्म का जिक्र दुआ ही है। ये दुआ के माने और मफहूम को इतना वसी कर दिया गया। तफसीर मज़हरी में है कि जुमला इन दुआ हुवल इबादा में बाकायदा अरबियत ये मफहूम भी हो सकता है कि दुआ इबादत ही का नाम है, यानी हर दुआ इबादत की है। ये मफहूम भी हो सकता है कि हर इबादत ही दुआ है। यहां दोनों इस्तेमाल है और मुराद यहां यह है कि दुआ और इबादत अगरचे लफ्जी मफहूम के एतबार से दोनों जुदा जुदा हैं, मगर मिसदाक के एतबार से दोनों मुत्तहिद हैं कि हर दुआ इबादत है और हर इबादत दुआ है। वजह यह है कि इबादत नाम है किसी के सामने इंतहाई तदल्लुल इख्तियार करने का, और जाहिर है कि अपने आप को किसी का मोहताज समझकर उसके सामने सवाल के लिए हाथ फैलाना बड़ा तदल्लुल है, जो मफहूम है इबादत। तदल्लुल मतलब अपने आप को उसके सामने जलील करना। अब मेरी क्या हैसियत, आदमी अल्लाह के सामने ये जाहिर करे कि अल्लाह आपके सामने मेरी कोई हैसियत ही नहीं, आप बहुत बड़े हैं और मैं कुछ नहीं हूं आपके सामने, आपका एक इंतहाई नाकारा बंदा हूं, आप ही मुझे पैदा किए हैं, मेरे हर काम के बनाने वाले आप ही हैं। ये एहसास आदमी के दिल में जब पैदा होता है तो ये एहसास भी अल्लाह ताला को बहुत पसंद है कि आदमी अल्लाह के सामने अपने आप को झुका दे, तस्लीम और अदा, अपने आप को अल्लाह ताला के हवाले कर देना, सरेंडर कर देना, आप जो चाहे कीजिए और मेरी दुआ को आप कबूल कर लीजिए। इसीलिए एक हदीस में, हदीस कुदसी में है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो शख्स मेरी हम्द सना में इतना मशगूल हो कि अपनी हाजत मांगने की भी उसे फुर्सत न मिले, उसको मांगने वालों से ज्यादा दूंगा, यानी उसकी हाजत पूरी कर दूंगा। और तिर्मिजी और मुस्लिम की रिवायत में अल्फाज हैं कि जो शख्स तिलावत कुरान में इतना मशगूल हो कि मुझसे अपनी हाजात मांगने की भी उसे फुर्सत न मिले तो मैं उसको इतना दूंगा कि मांगने वालों को भी उतना नहीं दूंगा। इससे मालूम हुआ कि हर इबादत भी वही फायदा देती है जो दुआ का फायदा है। दुआ तो करना ही चाहिए, और खासतौर से कुरान मजीद की पढ़ने और पढ़ाने की ये फजीलत इस हदीस में बयान की गई है कि कोई आदमी कुरान के साथ इतना मशगूल है, पढ़ता है, पढ़ाता है, सुनता है, देखता है, तफसीर पढ़ता है, लोगों को सिखाता है, उसमें इतना मसरूफ है रात और दिन के बाज़ाब्ता हाथ उठा के दुआ मांगने की उसको फुर्सत नहीं मिलती है, तो अल्लाह ताला इस हदीस में उसको खुशखबरी सुना रहे हैं कि उसको मैं इतना दूंगा कि मांगने वालों से ज्यादा उसको मैं दूंगा, इसलिए कि मेरे कलाम की वजह से वो मसरूफ है, उसको फुर्सत नहीं है दुआ मांगने की। अरफात की हदीस में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अरफात में मेरी दुआ और उससे पहले अंबिया अलैहिस्सलाम की दुआ और ये कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शयइन कदीर, इसमें इबादत और जिक्र दुआ फरमाया गया है। और इस आयत में इबादत बमाने दुआ के तर्क करने वालों को जो जहन्नम की वईद सुनाई गई है वो बसूरत इस्तिकबार है, यानी जो शख्स बतौर इस्तिकबार के अपने आप को दुआ से मुस्तग़नी समझकर दुआ छोड़े ये अलामत कुफ्र की है, इसलिए वईद जहन्नम का इस्तिहकाक हुआ। अगर कोई आदमी दुआ कर सकता है मगर मैं कहीं को दुआ करूं तो क्या कमी है, अगर ये ख्याल उसके दिल में आ रहा है, मेरे को तो अगर उन्हें यह भी सोच रहा है मेरे को तो अल्लाह का दिया सब कुछ है, मेरे को दुआ की क्या जरूरत है, ये भी इस्तिकबार है, तकब्बुर है, गुरूर है ये भी, और ऐसे आदमी को भी अल्लाह ताला जहन्नम की वईद सुना रहे हैं। हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला के नजदीक दुआ से ज्यादा कोई चीज मुकर्रम नहीं, सबसे ज्यादा अल्लाह के पास इज्जत वाली चीज यह है कि आदमी उससे दुआ मांगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अद्दुआ मुखुल इबादा, यानी दुआ इबादत का मग है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला से इसका फजल मांगा करो, क्योंकि अल्लाह ताला सवाल और हाजत तलबी को पसंद फरमाता है, और सबसे बड़ी इबादत यह है कि सख्ती के वक्त आदमी फराखी का इंतजार करे, यानी कि पहली बात तो यह है कि अल्लाह का फजल मांगे, ये नहीं समझना कि मैं बहुत मुस्तहक हूं, मेरे को ये बढ़ाई दे दो, ये दे दो, वो दे दो, ये डिग्री दे दो, ये मुलाजिमत दे दो, ये जायदाद दे दो, मेरा हक था अल्लाह मियां उसको दे रहे, मेरे को इन्हें दे रहे, नहीं, अल्लाह अपने फजल से दे, मैं मुस्तहक तो हूं नहीं किसी चीज का। आदमी कभी भी इसका दावा नहीं कर सकता कि वो फला चीज का मुस्तहक है, अल्लाह अपने फजल से जिसको जो चाहे दे दे और उसी के फजल से मुझे भी दे दे तो बस काफी। इस्तेहकाम
मैं इसका मुस्तहक था, मेरे को कहीं को नहीं मिला, ये सोच के वो अल्लाह से लड़ नहीं सकता। इसलिए मांगना इस तरह से कि उसका फजल मांगना। एक रिवायत में बीबी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ आयशा, हर शख्स सिर्फ अल्लाह के फजल से जन्नत में दाखिल होगा। बीबी आयशा ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल, क्या आप भी अल्लाह के फजल से दाखिल होंगे? आप तो इतनी इबादत करते हैं, रात रात भर इबादत करते हैं, पैर सूख जाते हैं, सजदा लंबा करते हैं, क़याम लंबा करते हैं, और आप भी क्या अल्लाह के फजल से जन्नत में दाखिल होंगे? मतलब यह है कि इबादत के नतीजे में आदमी जन्नत में दाखिल होगा, अल्लाह के फजल की क्या जरूरत है, उन्हें इबादत कर रहा उसको सिला मिलना चाहिए? नहीं। हुजूर ने फरमाया कि आयशा, हाँ मैं भी अल्लाह के फजल ही पे जन्नत में दाखिल। तो इबादत करने वाला भी अजाम नहीं कर सकता कि मैं तो इबादत गुजार हूं, इतना पढ़ा हूं, इतना पढ़ाया हूं, इतनी नमाजें पढ़ा हूं, इतना तहज्जुद गुजार हूं, इतना पैसा अल्लाह के रास्ते में खर्च करता हूं, क्या नहीं करता हूं मैं, मेरे को अल्लाह माफ नहीं करता। ये आदमी नहीं सोचता। अल्लाह बहुत गनी है, आदमी अपना सब कुछ लुटा के भी उसके फजल से बेनियाज नहीं हो सकता। हुजूर ने जब ये फरमा दिया है कि हाँ मैं भी अल्लाह के फजल ही से जन्नत में दाखिल होऊंगा, तो फिर तेरी मेरी और बड़े बड़े कोई भी कितने भी बड़े क्यों ना हो, उसकी कोई हैसियत नहीं। हर आदमी अल्लाह के फजल का मोहताज है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह से अपनी हाजत का सवाल नहीं करता, अल्लाह ताला का उस पर गजब होता है, यानी अल्लाह ताला दुआ मांगने से खुश होता और दुआ नहीं करने से वो नाराज होता है। इन सब रिवायात को तफसीर मज़हरी में नकल करके फरमाया कि दुआ न मांगने वाले पर गजब इलाही की वईद इस सूरत में है कि न मांगना तकब्बुर और अपने आप को मुस्तग़नी समझने की बिना पर हो, जैसा कि आयत मज़कूरा इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना के अल्फाज़ से साबित होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ से आजिज ना हो, क्योंकि दुआ के साथ कोई हलाक नहीं होता, यानी दुआ से मायूस नहीं होना चाहिए। बाद लोग बोलते हैं मैं इतने दिन से दुआ मांग रहा हूँ, वो बोलता कभी मेरी दुआ कबूलिश नहीं होती, ऐसा नहीं सोचना चाहिए। दुआ कबूल हो या ना हो, हम लोग समझते हैं कि जो चीज मांगे वो मिल गए तो दुआ कबूल होती, नहीं तो नहीं कबूल होती समझते, लेकिन हकीकत यह है कि दुआ मुस्तकिल इबादत है। हम जो चीज मांग रहे हैं वो नहीं भी हुई तब भी दुआ कबूल होती है। अभी तो यहाँ हदीस चल रही है, आखिर में मैं आपको बताता हूँ कि दुआ कैसे कबूल होती है। हर एक की दुआ कबूल होती है, ये कभी नहीं समझना कि मेरी दुआ कबूल नहीं होती, हर एक की दुआ कबूल होती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ मोमिन का हथियार है और दीन का सुतून और आसमान और जमीन का नूर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस शख्स के लिए दुआ के दरवाजे खोल दिए गए उसके वास्ते रहमत के दरवाजे खोल दिए गए, और अल्लाह ताला से कोई दुआ इससे ज्यादा महबूब नहीं मांगी गई कि इंसान उससे आफियत का सवाल करे, यानी आफियत मांगना अल्लाह ताला। बड़ाई हमेशा मेरे को बड़ा बना दे बल्कि दुआ नहीं मांगना, बड़ा हो या छोटा अल्लाह आफियत से रखे बस, खैर व आफियत सबसे बड़ी चीज है। आफियत बड़ा जामे लफ्ज है जिसमें बला से हिफाजत और हर जरूरत और हाजत का पूरा होना दाखिल है। बाज वक्त आदमी बहुत बड़ी चीज मांगता मगर उसके पीछे बड़ी आजमाइशें रहती, बड़ी मुसीबतें रहती, आदमी को अगर वो चीज मिल जाए तो और मुसीबत में गिरफ्तार हो जाता है। इसलिए आफियत मांगना चाहिए। किसी गुनाह या कतार रहमी की दुआ मांगना हराम है और दुआ अल्लाह के नजदीक कबूल भी नहीं होती, यानी किसी के हक में बुरी दुआ करना ये जायज नहीं है। इसको हम आम अल्फाज में बद्दुआ कहते हैं, बद्दुआ नहीं करना चाहिए। कबूलियत दुआ का वादा, आयत मज़कूरा में इसका वादा है कि जो बंदा अल्लाह से दुआ मांगता है वो कबूल होती है, मगर बाज़ औक़ात इंसान ये भी देखता है कि वो दुआ मांगी, जो दुआ मांगी वो कबूल नहीं हुई। इसका जवाब एक हदीस में है जो हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु से मनकूल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान जो भी दुआ अल्लाह से करता है अल्लाह उसको अता फरमाता है, बशर्ते कि उसमें किसी गुनाह या कतार रहमी की दुआ न हो। कबूल फरमाने की तीन सूरतें हैं, ये बहुत खास बात है जो गौर करने की, जिसमें से कोई एक सूरत होती है। एक ये कि जो मांगा वही मिल गया, एक दुआ यह है कि जो मांगे मिल गई तो हम समझ रहे हैं दुआ कबूल। दूसरे ये कि उसकी मतलूबा चीज के बदले उसको आखिरत का कोई अजर सवाब दे दिया गया, दुआ मांगे थे लेकिन दुनिया में दुआ कबूल नहीं हुई तो उसका अजर सवाब आखिरत के लिए महफूज हो जाता है। तीसरे ये कि मांगी हुई चीज तो ना मिली मगर कोई आफत मुसीबत जो उस पर आने वाली थी वो टल गई, इसका पता नहीं चल रहा। हम समझ रहे हैं कि
ہم دعا مانگے قبول نہیں ہوئی، مگر اس کے نتیجے میں کوئی مصیبت آنے والی تھی، وہ ہم کو آئی نہیں تو معلوم ہی نہیں ہوتا. اب سکون سے زندگی چل رہی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی آنے والی مصیبتیں ٹل گئی ہیں دعا کے نتیجے میں. تو یہ تین صورتیں ہو سکتی ہیں دعا کی قبولیت. اس لیے جو مانگے وہ نہیں ملا تو یہ نہیں سمجھنا کہ دعا قبول نہیں ہو رہی، دعا قبول نہیں ہو رہی، دعا قبول ہوتی. آیت مذکورہ میں تو بظاہر کوئی شرط نہیں، یہاں تک مسلمان ہونا بھی قبولیت دعا کی شرط نہیں ہے. کافر کی دعا بھی اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے، یہاں تک کہ ابلیس کی دعا تا قیامت زندہ رہنے کی قبول ہوگی. نہ دعا کے لیے کوئی وقت شرط ہے، نہ طہارت نہ وضو سے ہونا شرط. ہر حال میں آدمی دعا کر سکتا، بندے کے دل کا تعلق اللہ تعالیٰ سے. یہاں تک ایمان کی بھی شرط نہیں لگائی گئی، اگر کوئی کافر ہے ظالم ہے مگر وہ دل کی سچائی سے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول کرتے ہیں. شیطان کی دعا قبول ہوئی نا، شیطان نے دعا کی تھی کہ اللہ مجھے قیامت تک زندہ رکھ، تو قبول ہو گئی. تو ہر ایک کی دعا اللہ قبول کر سکتا ہے، مگر احادیث معتبرہ میں بعض چیزوں کو موانع قبولیت فرمایا، ان چیزوں سے اجتناب لازمی ہے. جیسا کہ حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعض آدمی بہت سفر کرتے ہیں اور آسمان کی طرف دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں، یا رب کہہ کر اپنی حاجت مانگتے ہیں، مگر ان کا کھانا حرام، پینا حرام، لباس حرام، ان کو حرام ہی سے غذا دی گئی، تو ان کی دعا کہاں قبول ہوگی. یہ ایک حدیث میں بتایا گیا ہے کہ حرام سے بچنا چاہیے. اگر آدمی حرام کھاتا پیتا ہے، حرام پہنتا ہے، تو پھر اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. اسی طرح غفلت و بے پرواہی کے ساتھ بغیر دھیان دیے دعا کے کلمات پڑھیں تو حدیث میں اس کے متعلق بھی آیا ہے کہ ایسی دعا بھی قبول نہیں ہوتی. آج جو آیات پڑھی گئی ہیں اس کے اندر دعا کی فضیلت، اس کے احکام آئے ہیں، اور پھر اس کے بعد جو بنیادی اصول یہ بتایا گیا کہ انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا، یہ دو چیزوں کے بارے میں کافی تفصیلی باتیں ہمارے سامنے آئی ہیں. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پڑھنے سمجھنے سمجھانے کو قبول فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.